एक इंसान आपको खुद की जात का इस कदर आदि बना ले कि आप उसके बगैर एक पल भी ना रह सकते। वही शख्स सफर पर चलते हुए अपना रास्ता बदल ले तो तब नफरत होती है खुद की जात से। कि कोई शख्स आपको इस कदर खास महसूस करवाए कि आपको खुद की जात से मोहब्बत होने लगे। वही शख्स यकदम अपनी चाहतों का रुख मोर ले आपसे तो तब होती है नफरत खुद की जात से। क्यों भरोसा किया किसी दूसरे शख्स पे जब पता था कि दुखी मिलना था, तो क्यों भरोसा किया, क्यों किसी के करीब हुए। वही शख्स बीच रास्ते में छोड़ जाए तो उस शख्स से ज्यादा खुद से नफरत हो जाती है। वो एक शख्स जिसने आपको मुस्कुराना सिखाया, आपको हंसना सिखाया, वही आपकी मुस्कुराहटें भी छीन ले, तब नफरत उस शख्स से नहीं खुद से होती है। क्योंकि तब एहसास होता है क्यों प्यार किया उस शख्स से। और पता है मुझे भी लगता है कि मैंने क्यों तुमसे मोहब्बत की, क्यों मैं तुम्हारा इस कदर आती हुआ, क्यों इस कदर बेतहाशा मोहब्बत की मैंने तुमसे। अच्छा था कि हद में रहकर मोहब्बत करता तुमसे। तुम्हारे लिए मैंने क्या था जो नहीं किया, खुद को बदला, अपनी जात को बदला, अपनी अना को मार दिया। पता है सब सही था, मगर गलत तब हुआ जब तुमसे मिला। तुम्हें देखते ही दिल जब तुम्हें लेके जिद ले बैठा, तब गलत हुआ। जब तुम मेरी जिंदगी में आई तब गलत हुआ। सच में अगर मुझे पता होता कि ये सब होगा मेरे साथ, तो मैं कभी तुम्हारे करीब ना आता। तुम्हें अगर मेरे साथ ये सब करना ही था तो तुम मेरी जिंदगी में फिर आई क्यों, क्यों मुझे इस कदर खास महसूस करवा कर आम कर दिया, क्यों मुझे जीते जी मार दिया, क्यों मुझे जिंदा लाश बना दिया। पता है फिर भी नफरत तुमसे नहीं हुई, खुद से हुई है। खुद को बुरा भला कहता हूं तुम्हें नहीं। पता है क्यों, क्योंकि सारी गलती तो मेरी ही है। मोहब्बत मुझे हुई थी तो सजा भी तो मुझे भुगतनी थी। खुश रहो यार तुम, तुम्हें बद्दुआ देना तो दूर की बात, मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता ऐसा, मगर मेरी हर दुआ में तुम जरूर होगी। बाय यार, हमेशा के लिए।